इसका उपयोग खांसी के उपचार में किया जाता है। डिफेनहाइड्रोमाइन एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। अमोनियम क्लोराइड बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है। सोडियम साइट्रेट बलगम को पतला और ढीला करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। कफ सिर्फ भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। धन्यवाद।